बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका हर्बलिस्ट सैयद मुस्तफ़ा अली नकवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हर्बलिस्ट ऑनलाइन। नाज़रीन, आपके लिए मैं आज एक मुफीद नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूं। ये नुस्खा दमा बलगमी ज़ीकुन नफ्स बलगमी के लिए इंतहाई मुफीद नुस्खा है। इसके अज्जा को नोट फरमा लें। आसान नुस्खा है, एक दफ़ा नोट फरमा लें और फिर उसके बाद इस दवा को तैयार करके इस्तेमाल कीजिए। नुस्खा के अज्जा बयान करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा लीजिए ताकि मेरी मुफीद और मालूमाती वीडियोस नुस्खाजात तिब्ब नबवी के मुताबिक, तिब्ब यूनानी के मुताबिक नुस्खाजात और तिब्ब के हवाले से हर तरह की मुफीद मालूमात आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। इस नुस्खा के अज्जा में पहला जुज़ है 7 लोबान। ये 1 तोला लेना है 7 लोबान, 1 तोला लेना है नौशादर, 1 तोला लेनी है हींग बिरियां। हींग बाजार से मिल जाती है। बिरियां आपने उसको तवे पर खुद कर लेना है, थोड़ी देर उसको भूनेंगे तो हींग बिरियां हो जाएगी। उसके बाद 1 तोला मुर मक्की 1 तोला और मुसब्बर 1 तोला, ज़ाफ़रान 3 माशा। ये तमाम अज्जा आपने लेने हैं। ज़ाफ़रान 3 माशा लेना है और तमाम अद्वियात को अलग अलग रगड़ कर ज़ाफ़रान को आपने आखिर में शामिल करना है। और इसके बाद आपने लुआबे घिगवार यानी कंवार गंदल के गूदा में इसको रगड़ कर गोलियां बना लेनी हैं और गोलियां न खुद ही बनानी हैं। 2 गोली सुबह, 2 गोली शाम हमरा शरबत सदर इस्तेमाल करना है या सदूरी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमरा शरबत सदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गलीज़ बलगम जो फेफड़ों में गिराने का बायस होता है, जिसकी वजह से फेफड़े तंग हो जाते हैं, दमा ज़्यादा हो जाता है, सांस फूलना शुरू हो जाता है, बलगम जमा हुआ होता है, उसके लिए बलगमी दमा के लिए और ऐसे बलगम के लिए जो कि फेफड़ों में जम जाए और आसानी से खारिज ना हो, इन सब के लिए इंतहाई मुफीद है। इसको इस्तेमाल करेंगे और मुफीद पाएंगे इंशाल्लाह। और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अपने हर्बलिस्ट सैयद मुस्तफ़ा अली नकवी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।